एक दिन सरदार जी ने कनाडा से भारत में अपने घर कॉल किया। फोन उठाया एक महिला ने। सरदार बोले, बेगम से बात करवा दो। महिला बोली, वो तो अभी अपने किसी साहब के साथ कमरे में है। सरदार चौंक कर बोला, क्या साहब तो मैं हूँ, जा दोनों को गोली मार दे। महिला बोली, लेकिन साहब मुझे जेल हो जाएगी। सरदार बोला, मैं तुम्हारा वीजा बनवा देता हूँ, तुम यूएस भाग जाना। थोड़ी देर बाद महिला बोली, काम हो गया, अब बताओ लाशें क्या करूँ। सरदार बोला, घर के पीछे जो कुआं है उसमें फेंक दो। महिला बोली, पर हमारे घर के पीछे तो कुआं है ही नहीं। सरदार बोला, क्या ये 9,81,243 नंबर नहीं है? महिला बोली, नहीं। सरदार, ओ तेरे की रॉन्ग नंबर।